लीडर क्रांति न्यूज, एनके न्यूज 1, निष्पक्ष जन जन की खबरें, वाराणसी। ये पत्रक हम आप चाहेंगे कि इसकी कापी हमें भी मिल जाए और शासन तक हमारी बात पहुँचाई जाए। हर पंचायत की यही अरमान, सरकार हर पंचायत की यही, हर पंचायत जिंदाबाद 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 राष्ट्रीय पंचायती राज प्रधान संगठन के जिला अध्यक्ष राकेश कुमार सिंह। ज्ञापन हम प्रदेश अध्यक्ष के निर्देश पे यूपी के समस्त जिला में जिला अधिकारी को एक पत्रक देना था, जिसमें पत्रक के माध्यम से बताना है कि 26 मई को हम लोगों का कार्यकाल समाप्त होता है। हम लोग आज 3 महीने पहले से सरकार से कह रहे थे कि हम लोगों का चुनाव समय से कराया जाए। जब चुनाव से समय से नहीं कराए तो हम लोगों का एक ही मांग है कि प्रशासक के रूप में प्रधान ही रहे, और उसके साथ साथ हमारे वाराणसी जिला के 694 ग्राम प्रधान का एक ही आवाज़ है कि आप हमें 1 साल दो, हम आपको 5 साल देंगे। जैसा कि प्रधान अगर प्रशासक के रूप में चुने जाते हैं, हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी, राष्ट्रीय अध्यक्ष जी लगातार मुख्यमंत्री जी से वार्ता कर रहे हैं। अभी 1 हफ्ता पहले भी किए थे। लगातार इसमें हम लोगों को आश्वासन भी मिला है। मैं सरकार से उम्मीद चाहता हूं कि प्रधान ही प्रशासक के रूप में रहे। जैसा कि हमारे मुख्यमंत्री जी ने लखनऊ में 58,000 प्रधानों को बुला करके वहां पे सम्मानित किए थे। अब मंच से उन्होंने कहा था कि अब डबल इंजन की सरकार नहीं, अब ट्रिपल इंजन की सरकार चलेगी। तो हम लोग ट्रिपल इंजन की सरकार में हैं। तो हम यही चाहते हैं कि जैसे माननीय मुख्यमंत्री जी ने सम्मान दिया है ट्रिपल इंजन सरकार की, तो हम लोगों को अपने साथ जब तक चुनाव नहीं होता है तब तक प्रशासक के रूप में लेकर चले। हमेशा आप जानते हैं
कि ग्राम सभा की सरकार जो होती है उत्तर प्रदेश सरकार के साथ ही चलती है। और आज तक आपने देखा भी है, इतिहास गवाह है कि जो भी सरकार द्वारा, शासन द्वारा जो भी नीति संगत ग्राम सभा में विकास के लिए लाया जाता है, उसे प्रधान ही एक ऐसा है कि सुचारू रूप से डोर टू डोर पहुंचाने का कार्य करते हैं। आप सबने देखा भी है। और मैं मीडिया के माध्यम से यह भी बताना चाहता हूं कि आपने शहर और देहात की तुलना में अगर करते हैं तो 30% शहर में बसते हैं, 70% आत्माएं देहात में बसती हैं। वैसा हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी के संसदीय क्षेत्र में यह देखने को भी मिल रहा है। इस समय अभी देखे होंगे कि ग्राम सभा के विकास को शहर में अधिकारियों द्वारा दिखाया जा रहा है। अभी देखिए, हमारे पूर्व के मुख्य विकास अधिकारी थे हिमांशु नागपाल सर जी ने, उन्होंने शहर में इस समय नगर आयुक्त के रूप में है, अपने कार्यकाल के जो जितने दिन यहाँ थे वो देहात का सारा, आज देखिए दैनिक जागरण में निकला मेन फ्रंट पर, उन्होंने कहा कि देहात की तुलना शहर में लाना है। तो ये माननीय प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री का विजन है। उनके नेतृत्व में जो ग्राम पंचायत कार्य कर रही है, हमारे समस्त प्रधान ये उम्मीद भी लगाते हैं कि हम लोगों की आगे भी ट्रिपल इंजन की सरकार इसी प्रकार माननीय मुख्यमंत्री जी के साथ चलता रहे। यही हम लोगों की मांग है। वाराणसी प्रधान समय से अब तो चुनाव होना नहीं है। 26 मई को हम लोगों का कार्यकाल समाप्त हो गया, तो अब तो चुनाव होने की कोई बात ही नहीं है। अब रह गई कि अगर प्रशासक के रूप में हम लोगों को नहीं बनाया जाता है तो हमारे जो राष्ट्रीय अध्यक्ष और प्रदेश अध्यक्ष जी का जो निर्देश होगा कि नहीं अब आप लोगों को यह करना है, तो हम लोगों जितने भी जिले हैं उत्तर प्रदेश के, हर अपने अपने ज़िले में वैसा कार्य करेंगे निर्देश के ऊपर। क्योंकि हम लोग अनुशासित सिपाही हैं, हमेशा अनुशासन में रह के कार्य किए हैं। जनतंत्र को और लोकतंत्र को बचाते हुए हमेशा ग्राम पंचायत ही कार्य की है। आप कहीं भी उठा लीजिए, ग्राम पंचायत कभी भी आपको नहीं पाएंगे कि किसी के साथ भेदभाव करती हो। एक प्रकार का सभी जनता के साथ व्यवहार करती है। इसलिए हम लोग प्रदेश अध्यक्ष के निर्देश का इंतजार करेंगे। प्रधान जिंदाबाद, प्रधान संघ जिंदाबाद, जिंदाबाद। लीडर क्रांति न्यूज।